हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास दोस्तों यहाँ पे टेक्नो कंपनी का फ़ोन है और अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ में कोई दिक्कत आती है, यहाँ पे आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइज़, अगर आप जब भी कोई भी वीडियो वगैरह यूट्यूब पर देख रहे हैं या तो फिर अगर आप लोग नॉर्मली अपने फ़ोन में साउंड वगैरह यहाँ पे सुन रहे हैं, गाना सुन रहे हैं, तो फिर व्हाट्सअप में कोई आपको वीडियो भेजा है, तो वो सारी चीज़ें में जो है आपको यहाँ पे साउंड में कोई दिक्कत आती है, कहीं पर भी आपको यहाँ पे साउंड में दिक्कत आ रही है, आवाज़ वगैरह नहीं आ रही है प्रॉपरली ठीक तरीके से, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बहुत सारे तरीके बताऊँगा, सभी तरीक़ों को आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। तो उसके बाद यहाँ पे आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन का वॉल्यूम को चेक करिए। कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आपका वॉल्यूम यहाँ पे डाउन हो जाता है तो आप लोग उसको जो है चेक ही नहीं करते हैं, तो आप लोग उसको चेक कर लीजिए वॉल्यूम को। अगर कम है तो आप लोग उसको ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर लेना है या तो फिर रीसेट कर लीजिए, या तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर लेना है। तो ऐसा करने के बाद कभी कभी जो है प्रॉब्लम्स यहाँ पे सॉल्व हो जाती है, तो आप लोग एक बार जो है इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया हुआ है तो आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। कभी कभी क्या होता है कि अगर आप लोग बहुत दिनों से सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह नहीं करते हैं तो ये छोटी छोटी जो प्रॉब्लम्स रहती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। उसके बाद जो अगला तरीका है गाइस वो ये है कि आपको यहाँ पे जो है अपने फ़ोन में जो सेटिंग होता है ना उस एप्लीकेशन को लॉन्ग प्रेस करिए और ऐप इंफॉर्मेशन में आके आप लोग यहाँ पे स्टोरेज में जाइए और इसका जो डेटा है वो आपको यहाँ पे क्लियर डेटा कर देना है। तो आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन के सेटिंग का जो एप्लीकेशन होता है उसको आप लोग जो है क्लियर कैचे कर लीजिए। इससे क्या होगा कि अगर आप लोगों ने अगर कोई सेटिंग करी होगी तो वो पूरा रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। और उसके बाद दोस्तों आपको जो है एक सेटिंग होता है सेफ मोड करके, तो आप लोग यहाँ पे अगर उसको ऑन कर दिया होगा ना तो आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में सेटिंग में जाके सेफ मोड को एक बार जो है बंद कर दीजिए। तो कभी कभी जो है सेफ मोड में चला जाता है तो ये सारी दिक्कतें जो है आपको देखने को मिलती है। तो सेफ मोड को बंद करिए। और लास्ट में आपको एक और तरीका है, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करना होगा। बट अगर आप लोग फैक्ट्री रीसेट करते हैं तो ऐसे में आपको जो है अपना डेटा लॉस हो सकता है। तो आप जब भी फैक्ट्री रीसेट कर रहे हैं तो आपको अपने फ़ोन में पूरा बैकअप लेके ही फैक्ट्री रीसेट करना है। ओके, तो ये जो सारी तरीके हैं इसको आप लोग जो है अपने फ़ोन में अप्लाई करिए। उसके बाद यहाँ पे आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी।